सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हरपिंदर। आप सब जी का मेरे चैनल ते बहुत बहुत स्वागत है। अज मैं आप सब जी के नाल एक देसी काढ़े दी रेसिपी जिहड़ी है वो सांझी करने जा रही हाँ। एक बहुत ही कारगर दवा है। इस दे नाल डॉक्टर की दवाई की लोड़ भी नहीं पवेगी, पर बैटर है इसनूं तुसी जदों भी तुसी लेना है इनू फ्रैश बनाओ। इसनूं 2 टाइम दिन दे विच लो, सवेरे शाम 4-5 दिन तक लवो। बैटर है इसनूं तुसी रात नूं सौन जाण तो पहला ही लवो। जो तुसी तुहानूं लगदा है कि तुसी ब्रश वगैरह कर लिया है, रात नूं बैड ते जाण लगे तुसी उस टाइम ये काढ़े का सेवन करो। ते दोस्तों ये रात नूं बहुत वधिया असर करता है। इसका बहुत ज़्यादा असर होंदा है। सवेर नूं खाना खाने के बाद तुसी 1 घंटे तक कुछ भी नहीं खाना, उस टाइम इस देसी काढ़े नूं लवो। ये बहुत वधिया असर करेगा। दोस्तों हुण मैं तुहाडे नाल रेसिपी सांझी करती हाँ। इहदे विच किहड़ी चीज़ की लोड़ है पहला मैं तुहानूं दिखा दिंदी हाँ। आ वेखो दोस्तों, पतीले विच असीं 2 गिलास पानी उबलण वास्ते रख दिता है। दोस्तों ये हैं लौंग, 15-20 लौंग जिहड़े ने वो 2 गिलास पानी दे विच पा लवांगे। 15-20 दाने असीं काली मिर्च ते लवांगे। ये है मलट्ठी का टुकड़ा, 2 पीस असीं मलट्ठी दे टुकड़े दे पावांगे। ये है तुलसी का पाउडर। असी इत्थे जर्मनी में रहंदे हाँ, ये सानू तुलसी के पत्ते नहीं मिल रहे, इस करके असी तुलसी का पाउडर जिहड़ा है वो यूज़ करांगे। ये दोस्तों तुसी इंडियन शॉप तो लै सकते हो, अगर नहीं तो तुसी अमेज़ोन ते भी तुसी इनू बाई कर सकते हो। ये है दोस्तों दालचीनी का पाउडर, 1 चमचा असी दालचीनी का पाउडर लवांगे। ये है अदरक, 2 टुकड़े असी अदरक दे लए हैं। ये है शहद, ये है चिट्टी मिर्च। जे तुहाडे कोल है तुसी पा लो, अगर तुहाडे कोल नहीं है तो तुसी नहीं भी पा सकते हो। ये है हरी इलायची का पाउडर। ये है साडे कोल हल्दी। ये मैं फ्रैश हल्दी का टुकड़ा लिया के उन्होंने कद्दूकस करके डब्बे में पा ली सी। इनू असीं फ्रीज भी कर सकते हैं। ये है सेंधा नमक, रॉक साल्ट। शहद जिहड़ा इसनूं असीं सब तो एंड विच वरतांगे, क्योंकि इसनूं पानी दे विच असीं उबालांगे नहीं। जब साडा काढ़ा तैयार हो जाएगा तो 1 चमचा भर के असीं जितना भी पीना वो शहद का चमचा भर के घोल के पी सकता है। हुण मैं पहले तुहानूं दसदी हाँ। पानी साडा उबल रहा है। हुण असीं सारियां चीज़ां जिहड़ियां ने इस पानी दे विच असीं पावांगे। पहला असीं कच्ची हल्दी जिहड़ी है इस तो बाद असीं अदरक जिहड़ी है वो पानी विच डायरैक्ट कद्दूकस कर लवांगे। तुसीं कूड़े डंडे दे विच भी इसनूं क्रश कर सकते हो। 2 टुकड़े असीं अदरक दे पा लवांगे। ये है मलट्ठी, ये इसी विच पा देंगे। इस तो बाद दोस्तों 1 चमचा असी तुलसी का पाउडर, 1 चमचा दालचीनी का पाउडर, इस तो बाद 20-25 दाने काली मिर्च के,
और लौंग 15-20 लौंग, रॉक साल्ट जिन्होंने असी सेंधा नमक कहते हैं, वो असी थोड़ा जिहा यूज करांगे। जे तुहाडे कोल नहीं, तुसीं काला नमक जिहड़ा है वो भी यूज कर सकते हो। चंगी तरह उबलन देवांगे। पहला हुण चंगी तरह उबलन तक तो बाद असी जिहड़ी फ्लेम है वो घट कर देवांगे। दोस्तों ये जिन्नी घट फ्लेम ते रिझेगा उन्ना ही सारी चीज़ों का असर जिहड़ा पानी दे विच ज़्यादा होएगा और ये तुहाडी सेहत वास्ते बहुत वधिया होएगा। ये जो गले दे विच खराश हुंदी है उहदे वास्ते बहुत ज़्यादा कारगर सिद्ध होया है। दालचीनी जिहड़ी ये गले विच दर्द दूर आ दिंदी है। काली मिर्च जिहड़ी है ये जुकाम विच जिहड़ा कफ बन जाता है उसनों खत्म करती है ते भुख नूं भी वधाउंदी है। तुलसी जिहड़ी है जदों कोई माड़ा मोटा बुखार जिवें हो जाता है बंदे नूं, जदों सर्दी लग जाती है उहदे विच बहुत आराम दिंदी है। अदरक जिहड़ी है वो भी खांसी वास्ते बहुत ही वधिया चीज़ है। हल्दी जिहड़ी है ये एंटीबैक्टीरिक हुंदी है, ये जल्दी जुकाम दे जिहड़े कीटाणु ने उन्होंने मारती है। काढ़ा जिहड़ा साडा उबल के तैयार हो चुका है। असी हुण चुल्हा जिहड़ा बंद कर देवांगे। पानी दोस्तों साडा बिल्कुल 2 गिलास असी पाए सी, 1 गिलास जिहड़ा वे वो रह गया है। हुण असी इस काढ़े नूं कप विच पुन लवांगे। काढ़ा साडा तैयार हो गया। पर बच्चे नूं तुसी 2-4 चमचे दे सकते हो। 5-6 साल दा बच्चा है, जिहड़ा वड्डा है उहनूं असी अद्धा कप देवांगे। और असी एक पूरा चमच भर के शहद दा काढ़े विच पावांगे। काढ़ा साडा बन के तैयार हो चुका है। इसनूं तुसी 2 टाइम दिन विच लवो, 4-5 दिन तक तुसी काढ़े नूं लवो सवेरे शाम। ये काढ़ा ज़्यादा तुसी पीओगे तो ये भी तुहाडे शरीर नूं खराबी करेगा। बैटर है तुसी सिर्फ 2 टाइम 4-5 दिन तक तुसी लवो। उस तो बाद अगले हफ्ते तुसी फिर दोबारा शुरू कर सकते हो। फिर 2-4 दिन का गैप पा लो, फिर दोबारा तुसी यूज़ कर सकते हो। और ये बहुत वधिया सिद्ध हुंदा है। खंघ जुकाम बुखार बलगम विच ये बहुत राहत दिंदा है। थैंक यू दोस्तों, मेरा चैनल वेखण दे लई आप सब जी दा बहुत बहुत थैंक यू। असी अगली वीडियो फिर मिलते हैं। मेरी वीडियो चंगी लगे तो प्लीज़ लाइक करके जाइयो। थैंक यू वेरी मच। दोस्तों एक गल मैं होर तुहानूं कहना चाहती हाँ, डॉक्टरों दी दवाइयां दे नालों बेहतर है कि तुसी घर दे विच ही कोई देसी इवें दा काढ़ा वगैरह पी लवो, वधिया होएगा। दवाइयां दे दोस्तों साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा होंदे हैं। बैटर है कि तुसी देसी दवाइयां चीज़ां दे नाल ठीक होवो, वो बहुत वधिया होएगा। थैंक यू।